बातमी पुण्यातून आहे पुण्यात गुईलेन बॅरे सिंड्रोमच्या रुग्णांमध्ये नोरो व्हायरस आणि कॉम्पिलो बॅक्टर हे जीवाणू आढळलेत पुणे आरोग्य विभागाच्या अधिकाऱ्यांनी या संदर्भातली माहिती दिली आहे या जीवाणूंमुळे उलटी जुलाब आणि मळमळ मल अशी लक्षणं रुग्णांमध्ये जाणवतात गोइलेन बॅरेच्या रुग्णांमध्ये त्यामुळेच ही लक्षणं दिसली होती सध्या राज्यात सिंड्रोमच्या रुग्णांची संख्या एकूण सदुसष्टवर पोहोचली आहे 67 केसेस रिपोर्ट uh, हुए हैं उसमें से 11 केसेस है वो पीएमसी एरिया के हैं पीसीएमसी में uh, 13 केसेस और रूरल एरिया में 43। थ्री ऐसे आज टोटल uh, 67 केसेस रिपोर्ट uh, हुए हैं वार्ड uh, में आज uh, 21 पेशेंट्स हैं आईसीयू में ऑक्सीजन के ऊपर uh, 30 और वेंटिलेटर पे 13 पेशेंट है डिस्चार्ज तीन पेशेंट हो गए हैं हम पूरा दिन फील्ड में थे यहाँ पे हमने सर्वे करना शुरू किया है सबसे पहले जहाँ पे ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हुए थे किरकिटवाड़ी वहाँ पे आज हमने सर्वे किया हुआ है आ, उसमें हम सर्वे के साथ साथ वो इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं कि कौन से यानी किसी को ऐसे सडन पैरालिसिस के कुछ सिम्टम्स है क्या वो हम उसके लिए सर्वे कर रहे हैं और लोगों में सर्वे के जरिए ये सर्वे के साथ साथ उनको आईसी भी कर रहा है कि उन्होंने क्या क्या प्रिकॉशन लेनी है डरना नहीं है ये जो भी बातें अभी ये बीमारी से रिलेटेड है कि उन्होंने हैंड हाइजीन रखना है उन्होंने पानी उबाल के ठंडा करके पीना है फिर कच्चा कोई भी फूड नहीं कंज्यूम करना है तो ये इससे रिलेटेड जो भी है वो हम उनमें अवेयरनेस कर रहे हैं तर पुण्यापाठोपाठ पिंपरी चिंचवडमध्येही जीबीएसचे रुग्ण आढळले शहरात या गुईलॅन बॅरे सिंड्रोमचे बारा रुग्ण सापडलेत त्यापैकी सहा जणांवर रुग्णालयात उपचार सुरू आहेत तर सहा जणांना उपचार करून डिस्चार्जही देण्यात आला आहे सर्वांची प्रकृती आता स्थिर असल्याचं आहे तरीही काळजी घेण्याचं आवाहन प्रशासनाकडून करण्यात आलं आहे